आसमानी बिजली किसी इंसान पे गिर जाए तो पकोड़े के जैसे पकना तो दूर 90% लोग तो सरवाइव भी कर जाते हैं, लेकिन जब यही आसमानी बिजली हट्टे कट्टे लट्ठे यानी पेड़ पर पड़ती है तो फट जाता है। तो ये इतना भेदभाव क्यों है? पेड़ फटते क्यों हैं? दरअसल सभी पेड़ नहीं फटते। ऐसा उन्हीं पेड़ों की वजह से होता है जो अंदर से फंगी की वजह से सिड़ चुके हैं और उनमें अंदर काफी पानी स्टोर हो गया है। और जब बिजली इन पेड़ों पर गिरती है तो कुछ समय के लिए तापमान 28,000 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, जो की अंदर के पानी को तुरंत भाप बनाकर पेड़ को फाड़ के रख देते हैं।